अब आप लोगों ने ना इसका नाम बताना, नाम क्या रखना। ओए सिल्की से हैं मैटो के ना। ये इनको आज जाना, आज बाहर लेके आए हैं। इंजेक्शन तो इनके लगा नहीं सकते, क्या चीज़ इसको लगाऊं कि ये इनके पीस। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब दोस्त? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो ये जो है ना आज इनको लेके आए हैं बाहर। ये कल इस मुर्गी ने ये चूज़े निकाले थे, आपको मैंने दिखाए थे। आज जो है ना खुराक वगैरह खिला के इनको अभी बाहर लेके आए हैं ताकि ये इधर ये घास खाएं। इससे ये है कि ये फ्रेश होंगे और इनकी ग्रोथ जो है ना बड़ी अच्छी होगी अगर ये घास खाते रहा करें ना। तो ये बच्चे जो है ना कुछ जो है ना इस मुर्गी के, इस मुर्गे के और इस मुर्गी के, और कुछ जो है ना एक और इस मुर्गे के साथ ब्लैक मुर्गी थी, उसके अंडे थे, तो उनमें से ये चूज़े निकले हैं। वो सारे अंडे इसी मुर्गी के नीचे रखे थे। 15 अंडे रखे थे इसके नीचे और इसने 14 चूज़े निकाले हैं। 2 चूज़े वो एंड पे निकाले थे, वो इसके पाँव के नीचे आके वो बेचारे ख़त्म हो गए। और ये हैं इधर 12 हैं इधर, और एक ये वाला ना जो है ना, ये वाला ये थोड़ा कमज़ोर लग रहा है। ये वाला चूज़ा ना, जिस तरह बुखार ना हो इसको अभी ना कोई मेडिसिन देते हैं। बाकी ये देखो सारे ठीक ठाक खा रहे हैं। ये उधर जहाँ पे इसको छोड़ें उधर ही बैठ जाता है। और ये मुर्गे का भी शौक़ करना है। मुर्गा जो है ना ये भी बहुत अच्छी नस्ल का है। इसका एक और भाई भी है, उसका भी किसी दिन शौक़ कराऊंगा, वो इससे भी ज़्यादा प्यारा है इस मुर्गे से भी। मुर्गे जो है ना इतने ज़्यादा हम दिखाते नहीं हैं क्योंकि इनको एक जगह पे नहीं रखा हुआ है। थोड़ा सेटअप पे मुर्गे अगर ज़्यादा रखें तो ये आपस में फिर बड़ा वो करते रहते हैं, जो कि वीडियो में दिखाना जो है ना वो ठीक नहीं होता। ओए पाँव रख दिया, कम ही करीब आ गया, एक दफ़ा दिखाओ। बाकी ये इधर खाते रहें। अभी इनकी थोड़ी देर केयर करनी पड़ेगी क्योंकि अभी इनको छोड़ नहीं सकते बाहर, इस तरह इनके पास रहना पड़ेगा। अभी कौवे वगैरह ना इनको आराम से उठा सकते हैं। तो अभी जो है ना काफ़ी देर हो गया, 15-20 मिनट तो इन्होंने खा लिया। अभी इनको दोबारा ले जाना है फार्म पे। अभी ये छोटे हैं, मुर्गी के साथ ये फार्म पे जा नहीं सकते, तो इसी बर्तन में डाल के लेके आया था, तो इसी में डाल के लेके जाना। आजो भी आजो आजो चन्नू मन्नू। अभी मौसम जो है ना थोड़ा सर्दी वाला है। इस मौसम में बीमारियां मुर्गों को बहुत आती हैं। अल्लाह करे ये सारे सही तरफ पल जाएं। अभी देखना इस मुर्गे ने और मुर्गी ने खुद ही पीछे आ जाना है। आजो भी आजो, आजा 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 आजा। ये देखो ये पीछे आ रही है। तो मुर्गे ने फिर मुर्गी के पीछे आ जाना है, मुर्गी अपने बच्चों के पीछे आ रही है। आजा आजा आजा। और बाकी बतखें भी आई हैं, वाइट वाली बतखें उधर फार्म पे ही हैं और ये इधर आ गई। आजा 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 आजा, हम इधर दिखा, इधर दिखा। ये देखो मुर्गा नहीं मुर्गी के पीछे आ रहा, वो उधर भाग रहा है दूसरी मुर्गियों की तरफ। वो हम सायों की मुर्गियाँ उधर। आजा आजा आजा, माँ को देख लो अपने बच्चों से प्यार। अभी वो मैं उधर ले जाता हूँ ना, फिर देखते हैं मुर्गी उधर आती। ये देख लो, इधर दिखाओ काम, इधर दिखाओ। ये मैंने इधर रख दिए, अभी देखते हैं। ओह ये देखो बच्चे निकल के माँ की तरफ भाग गए और माँ भी बच्चों की तरफ भाग गई। तो ये जो है ना इधर गोबर के ढेर पे आ गए। ये बच्चा जो बीमार था, ये बेचारा इससे सही चला नहीं जा रहा। बाकी ठीक है, फिर फार्म पे जाके आपको अपडेट देते हैं। और काजल जाना, ये देखो इधर घास खा रही है, इसको इधर बांधा हुआ है काजल को। ये फार्म में पहुंच चुके हैं और आपको इधर दिखाते हैं कि इस किन किन मुर्गियों मुर्गों के ये बच्चे हैं। पिछली वीडियो में भी थोड़ा सा दिखाया था। आज इनको ना असील मुर्गों को 2 मुर्गियाँ और 1 मुर्गा, इनको बाहर छोड़ के दिखाते हैं। आज भी नहीं नहीं नहीं, टाइसन चल चल उधर उधर चल, टाइसन चल उधर। ये देख लें, ये आ रहे हैं बाहर। पहले इधर से देख लें, फिर करीब से भी दिखाते हैं। ये मुर्गी जो है ना, इस मुर्गी का नहीं है, बिल्कुल कोई अंडा नहीं है इस मुर्गी का है। आजा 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 आजा। और एक मुर्गी है चीनी सी मुर्गी, इधर फिर रही थी, पता नहीं कहाँ पे गई है। वो पहले इधर बंद थी, बाहर चली गई है।
ये देख लें, ये इनका कर ले शौक कम ही। इधर मुझे पकड़ाओ, मैं दिखाता हूँ, वो आप सूबे को संभालो। ये देख लें, इनका करीब से शौक कर लें। टाइसन देखो, जिस भी परिंदे की वीडियो बनाए या जानवर की, टाइसन पहले आ जाता है कि हाँ भाई मैं भी हूँ। तो ये देख लें, अभी इस मुर्गे के साथ ये मुर्गियाँ मिलाई हुई हैं, और पीछे वो जैकी के बच्चे देख लो। जाने दे जैकी को जाने दे। चल जैकी अंदर चल, अंदर चल, पिला इनको दूध। तो जैकी जो है ना, उनको दूध पिलाने लग गई। एक बच्चा किधर है? कहीं वो बच्चा उठाओगे इसको सुबह। ये देख लो, जैकी अपने बच्चों को दूध पिला रही है। जैकी, तो आप लोगों ने बताना है कमेंट सेक्शन में कि जैकी की इसको क्या चीज़ खिलाएं यार ये मोटी हो। एक तो ये बच्चों को दूध पिला रही है जिसकी वजह से मोटी नहीं हो रही। ये जो तला भाई को देना है ना बच्चा, तला गोरी को, ये देख लें, फीमेल पप्पी जैकी। ये देखो जैकी सुकून से बैठी हुई है। अभी एक बच्चा इसका जो दे दिया था, जिससे मेट करवाई थी, अभी 3 रह गए, तो इनके लिए दूध मुझे लगता है काफ़ी है। और ये बच्चों के ना एक और मसला, ये देख लो, पिस्सू नहीं होते वो ब्लैक से, वो इसको पिस्सू से पड़े हुए हैं बच्चों के। ये मैं करीब से दिखाता हूँ। तो यार इनके इंजेक्शन तो इनके लगा नहीं सकते, क्या चीज़ इसको लगाऊं कि ये इनके पिस्सू खत्म हो जाए। ये इनकी नहीं जान छोड़ है। जैकी आजा बाहर, जैकी बाहर आजा, आजा आजा जैकी, आजा आजा जैकी आजा बाहर। ये निकलती है ना, फिर आपको थोड़ा करीब से दिखाता हूँ बच्चे इनके जो पिस्सू पड़े हुए हैं। आजा आजा जैकी आजा। जैकी जब दूध पिला रही हो ना, ये थोड़ा मुश्किल ही आती है बाहर जैकी। तो बाकी जो ना दूसरा मुर्गा वो इसके हैं, कुछ जो अंडे वो इस मुर्गे और मुर्गी के, मतलब वो जो बच्चे हैं ना जो आपको शुरू में दिखाए थे, तकरीबन 3 उनमें बच्चे जो है इनके हैं, 3 ही हैं मुझे लगता। ये देखिए, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये मेरा जो है ना फेवरेट मुर्गा है। वो जो पहले मुर्गा दिखाया है ना, वो इसी का बच्चा है, लेकिन वो मुर्गी इसके साथ ये वाली नहीं थी, वो दूसरी थी जो असील होती है। तीतरों को भी अभी छोड़ देना है बाहर इसको। ये देखो, आज जो है ना वीडियो इस सेटअप की ज़्यादा असील मुर्गों पे ही रखनी है। ये देख लो, बाकी ठीक है फिर इंशाल्लाह। एक तो आपको घोड़ों का करवा दूं शौक, एंड वे काजल और बादशाह वो तो बाहर हैं, घास खा रहे हैं। सिकंदर और सुल्तान का कर लें शौक, फिर दूसरे फार्म पे चलता हूँ, उधर जाके उधर के जानवर परिंदों की देता हूँ फिर अपडेट। उधर जो है ना आज एक न्यू जानवर गिफ्ट मिलना है, मतलब गिफ्ट आना है, वो दिखाऊंगा कि कौन सा जानवर है। तो ये मैं पहुंच चुका हूँ फार्म पे, और ये एक जानवर आ रहा है, और जवार भाई ने ये किया है गिफ्ट। ये आपको दिखाते हैं कौन सा जानवर है, ये देख लें। ये वालेकुम सलाम, ठीक ठाक, तो सुनाओ चाचा, ठीक हो? ठीक ठाक। तो ये छोटी जो ना भैंस की एक जो बच्ची होती है, जिसको हम झोटी कहते हैं, वो आई है। इसका भी उतार के दिखाते हैं आपको। तंग तना ग्रेसी चाचा, नहीं चलना, इसको भी लगे हैं उतारने। रास्ते में इस मसला शसला तो नहीं किया। ये डॉग देखो किस तरह आ गए भाग के कि ये क्या चीज आई है, नया जानवर आया है। वीडियो चाचू आने पे कोई मसला तो नहीं, थारे की कोई मसला तो नहीं वीडियो चाहना? नहीं कोई मसला कोई नहीं। अच्छा ठीक है, मैं भाई चाचे को इजाजत को नहीं गिद्दी रात।
चल टमी टमी इधर ही तेरे उतर वैसे ही यहाँ थोड़ी मिट्टी शिट्टी है। ये इसका निकाल रस्सा। हाँ हाँ निकल गया। ओए छोड़। तो ये आ गई। आजा भी आजा भी आजा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे देखते हैं डॉग का रिएक्शन और बाकी जानवरों का रिएक्शन। आजा आजा जल्दी है जल्दी है। ये देखो सारे जानवर किस तरह इसको हैरानगी से देखने लग गए। तो ये देख लो, ये जवार भाई ने गिफ्ट की है। अक्सर लोग मुझसे पूछ रहे हैं हमारे गांव के साथ हमसाए के कितने के लिए। अभी मैं चाचू से मिल लूँ, वीडियो भी रोकता हूँ। और बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि ये कितने एरिया में है और कितने केजीज हैं इस सेटअप पे, कितने परिंदे हैं, क्या साइज़ है केजीज का। तो अक्सर वीडियोस में मैं बताता ही रहता हूँ। चलो आज थोड़ा सा बता देता हूँ कि क्या साइज़ है इन केजेस का। कमरे का साइज़ तो आपको मैंने बताया था 26 बाई 16 फीट है इस कमरे का साइज़ ये जानवरों का है। और उम्मीद है कि इंशाल्लाह कल जो है ना इसकी छत जो है ना, वो आज उन्होंने वादा किया था बुध या जुमेरात वाले दिन आना है। आज मुझे लगता है बुध है, कल जुमेरात है। कल उम्मीद है वो आ जाएंगे, छत डाल देंगे। और सारा वो वीडियो भी आप लोगों को दिखाऊंगा जब छत डाल रहे होंगे ना। और दूसरा जो ना ये केजिस इनका साइज़ क्या है, ये एक वो वहाँ वाले केज से मैंने काम स्टार्ट किया था। अभी मैं दिखाता हूँ आपको ना सामने आके। तो इस केज से मैंने काम स्टार्ट किया था, शुरू की जो है मेरा सफ़र है वो आपको दिखाता हूँ, मतलब कि सुनाता हूँ थोड़ी सी स्टोरी। उधर पीछे ही रहो। डॉग को भी मेरा ख्याल है कि छोड़ दूँ अब, इनको बंद किया होगा क्योंकि कैट जो है ना बाहर फैल रही थी, तो ये इन्होंने ना उनको तंग करना था। आ जाओ भी भाई आ जाओ। इस केज से मैंने काम स्टार्ट किया था। ग्रेसी ये ऊपर है इधर छत पे, इधर वो जंगली बिल्ला आता है जिसकी वजह से ग्रेसी को मैंने ऊपर छोड़ा हुआ है। तो वो कहीं इधर ना आ जाए, इधर तो नहीं आएगा खैर, लेकिन वो मानो बिल्ली के पीछे लग जाता है तो इधर आके बैठा रहता है। तो इसलिए अच्छा इस केज से मैंने काम स्टार्ट किया था। कोई ये चार दीवारी नहीं थी, ये दीवारें वगैरह बिल्कुल नहीं थी। और इधर देसी मुर्गियाँ होती थी, मेरे पास डॉग होते थे। इधर इधर एक लोहे का पिंजरा उसके बाद बनाया, वो इधर रख दिया था। और इधर मैंने ना लकड़ियाँ सी रखी हुई थी, वो नहीं होते जिस तरह पंजाबी में कहते चल टॉमी, छापे से इधर रखे होते थे। बस यहाँ से मैंने आगाज़ किया था इस सेटअप का, और अल्लाह का शुक्र है फिर यहाँ तक पहुँचा हूँ। फिर एक सेटअप, फिर जो है ना दूसरा सेटअप उधर वहाँ पे घोड़ों वाला। तो शुरू शुरू में तो मैं था भी अकेला ही, फिर हम दो बंदे हो गए, मैं और कामी। तो अभी फिर जो ना काफ़ी अरसा हो गया हम मिल के ये काम कर रहे हैं। और नहीं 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 ओए ओए नहीं नहीं, अब इनको कैसे समझाऊं। जो बड़ा है आगे आगे दिखाओ, थोड़ा आगे आगे। टॉमी है वो तो समझ भी जाता नहीं कहूँ। तो इसका नाम उन्होंने मूसा रखा था। तो यार इसका नाम आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बताना है। आजा, इसका नाम मैं क्या रखूँ, मैं इसका नाम चेंज कर दूंगा। मूसा नाम जो है ना इसका नहीं रखना। तो ये ना कर, ये ना उदास सा है बेचारा ना, कुछ खा नहीं रहा ठीक से, इसने कुछ खाया नहीं है जब से ये आया मेरे पास। तो इसको मैंने नहलाना भी था, गंदा हुआ है, ये है बिल्कुल वाइट। नहला इसलिए नहीं इसको, मेरा एक दफ़ा मैं क्या चाह रहा हूँ कि ये एडजस्ट हो जाए ना इधर, तो फिर इसको नहलाऊँ। लेकिन अभी ये ठीक से एडजस्ट हो नहीं रहा, कभी केजेस में छुप रहा है। तो मतलब ऐसे लग रहा है कि जैसे बड़ा खुश फिर रहा है, लेकिन कुछ खा नहीं रहा। मैटो मैटो आजा, मैटो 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 आजा, मैटो मैटो इधर क्यों छुपी हुई, मैटो इधर आजा। ये चूल्हा इधर वैसे ही पड़ा है, ये मत सोचना कि इधर आग वगैरह जलाते हैं। हाँ ये ज़रूर है कभी डॉग का कोई चीज़ बनानी हो ना, खाना वखाना, खाना सालन या मतलब ओजरी वगैरह, जब गैस वाले चूल्हे पे ना बनाएं और फिर कभी कभार इस पे बना लें। आजा इधर। लेकिन कोई इस तरह ना चूल्हा वगैरह बनाना है या इस सेटअप पे या उस पे, मानो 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 सॉरी मैं तो को मैं बाहर निकालता हूँ, या अल्लाह खैर बेटो को कोई मसला ना हो।
मेट्रो किधर गई? निकल आई? नहीं नहीं, ये देखो इनकी दोस्ती थोड़ी थोड़ी हो रही है दोनों की। आजा मेट्रो आजा। मेट्रो के बाल जो ना, ये तो इसके बाल तो बहुत ही सिल्की, नहीं सिल्की से हैं मेट्रो के ना। हाँ कर तो ओए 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 ओए, हाँ क्या करोगे? चलो नहीं आना चाहते तो इसको अभी नहला के ना ये ठीक से खाने लग जाए, इसके बाल भी बिल्कुल फ्रेश हो जाने। तो अभी नहीं करो नहीं करो नहीं करो, इधर दे मुझे 1 मिनट। ये देखो मूसा को मैं दिखाता हूँ करीब से। मूसा, अब आप लोगों ने ना इसका नाम बताना, नाम क्या रखूं? ये देखो ये देखो ये देखो, ए ए ए ए ए, हाँ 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 हाँ, ना ना, नहीं कुछ नहीं कहना, कुछ ना कहो, कुछ ना कहो, नहीं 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 नहीं, वो उसके पीछे पीछे जा रहे। और ये तरकी बड़ी, इसने 5 बच्चे अपने निकाले थे, बाकी दूसरे सेटअप पे एक मुर्गी ने चूजे निकाले थे, तो वो चूजे मैंने इसके साथ मिला दिए, तो इसने मिला भी लिए। ये देख लो, ये पहले जिस दिन मिलाए थे आपको दिखाया ही था। तो ये 14 चूजे हैं टोटल। तो बाकी ये जो ना, जो जबार भाई ने गिफ्ट दी थी, इसको अभी वो खुरली पे नहीं बांधा। ये पकड़ो इधर, इसको खुरली पे नहीं बांधा। वो इसलिए, एक तो उधर है जानवर, इसका सींग जैसे मैंने आपको बताया, इसके सींग पे ना जख्म है, तो वो कोई जानवर अपना जो ना सर वगैरह ना लगा दे। और दूसरा ये भी जो है खुरली के साथ टक्कर शक्कर ना लगाए। तो कुछ दिन इसको ना इधर ही घास डालना है, जब तक इसका सींग ठीक नहीं हो जाता। जब ठीक सींग इसका ठीक हो जाएगा, फिर इसको खुरली पे शिफ्ट करना है उधर दूसरी बछड़ियों के साथ। बाकी ये कैसी लगी आपको? मुझे भैंस जो है ना, भैंस का दूध बहुत पसंद है। मेरा फेवरेट दूध जो है ना वो भैंस का है। जब बंदा चाय पीता है ना भैंस के दूध की, तो कसम से मज़ा ही इतना आता है कि क्या बताऊँ आपको। बाकी जो गाय का दूध है वो भी ठीक है, लेकिन उसका इतना मज़ा नहीं आता जितना भैंस के दूध की चाय पीने का मज़ा है। मक्खन बनता है, देसी घी बनता है। तो बाकी ये जब हीट पे आएगी तो उसके बाद वो सारा प्रोसेस देखते हैं फिर कितना टाइम लगता है, लेकिन मज़ा आएगा इसका दूध पीने का। बाकी कमेंट सेक्शन में आपने बतानी है। गिफ्ट तो गिफ्ट होता है, वो कहते हैं कि सरेकी का लफ्ज़ है कि हमें खल्ला ही होवे गिफ्ट गिफ्ट होता है। खल्ले का मतलब है, और सरेकी लैंग्वेज में खल्ला कहते हैं छितर को, मतलब जूते को। ओहो इनकी हालत देखो, इनकी हालत देखो, ये न्यू जानवर देख के ना ऐसे करते रहते हैं। 1-2 दिन तक ये ठीक हो जाएंगे। बाकी ठीक है, फिर इंशाल्लाह अगली वीडियो के साथ कल होती है मुलाकात। दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।